दोस्तों आज मैं अमरूद खाते खाते अपने खेत की तरफ जाता हूँ। फिर क्या मैं बकरी के लिए ये दलिया पीसने जाता हूँ अपनी चक्की के अंदर, और ये अपनी चक्की होती है। फिर क्या मैं इसके अंदर डाल के चक्की को स्टार्ट कर देता हूँ। फिर इसके बाद अपना दलिया भी तैयार हो जाता है पीसकर। और इधर ये भाई तो प्याज काट रहा था सब्जी बनाने के लिए। इसके बाद मैं निकल पड़ता हूँ घर के लिए पानी लेने के लिए। फिर कुछ देर बाद हम आ जाते हैं पानी की टंकी पे और यहाँ से पानी भरने लग जाते हैं। और फिर इसके बाद में मेरे को यहाँ मिल जाते हैं मेरे दोनों दोस्त। फिर क्या मैं इनसे हाथ मिलाकर मिलता हूँ। फिर हम कठिनाई को सामना करते हुए पानी भरकर लेकर आ जाते हैं। और इसके बाद मैं आ जाता हूँ अपने घर पे। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।